भी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है। लगता है कोई सुंदर लड़की मुझे याद कर रही होगी इसलिए। तो देखो हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम का मसल होता है और ये मसल जब हम लोग सांस लेते हैं तो ऊपर नीचे होती है क्योंकि लंग्स को जगह मिल सके हवा अंदर बाहर करने के लिए। लेकिन होता क्या है, जब हम लोग खाने को ठूस ठूस के अजगर के तरह खा लेते हैं जिस वजह से पेट खाने से भर के फूल जाता है। यही कारण से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाता है और वह अच्छे से काम नहीं कर पाता है, जिस वजह से लंग्स भी डिस्टर्ब हो जाता है और इसी वजह से गले में मौजूद मसल हवा को अंदर बाहर अच्छे से नहीं कर पाता है। यही कारण से हमें हिचकी आती है।